अभी हम डिशवॉशर इंस्टॉलेशन की बात करते हैं। इस डिशवॉशर का मॉडल नंबर है DF15S, ठीक है, सॉरी DF14S। ये 14 प्लेस सेटिंग का डिशवॉशर है, ठीक है। इसको इंस्टॉलेशन करते समय आपको ध्यान देना होता है कि जब भी आप इसको इंस्टॉल करेंगे तो इसके साथ कुछ एक्सेसरीज आएगी। ये हार्डनेस स्ट्रिप आएगी। इस हार्डनेस स्ट्रिप को आपको पानी में डाल के चेक करना होता है। इसको आप पानी में डिप करेंगे, पानी में डिप करेंगे तो इसका कलर चेंज होगा। उस कलर चेंज होने के हिसाब से आपको इसके अंदर इसकी हार्डनेस सेटिंग करनी होती है, जिसको रीजनरेशन सेटिंग बोलते हैं। रीजनरेशन सेटिंग करने के लिए जो भी इस पर लेवल आएगा, ये यहाँ पर 5 लेवल है, 1 2 3 4 5। जिस लेवल पे कलर आ जाएगा उसके हिसाब से आपको इसमें सेटिंग करनी होगी। सेटिंग करने के लिए आप क्या करेंगे, इस मशीन के अंदर सबसे पहले पावर ऑन करेंगे। पावर ऑन करने के बाद आप प्रोग्राम और टाइम डिले बटन को 3 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे। तो अभी देख रहे हैं आप, फिर इनसाइड की लाइट ब्लिंक कर रही है। आप प्रोग्राम के बटन को प्रेस करेंगे सॉल्ट वाले इंडिकेशन पे। जब सॉल्ट वाले इंडिकेशन पे आ जाएगा तो आपको टाइम डिले बटन से इसके रीजनरेशन सेटिंग सेट करेंगे। जैसे अभी ये P5 दिख रहा है, मतलब इसका जो लेवल है वो 5 है। अभी ये P1 लेवल आ गया, P2 लेवल आ गया, P3 लेवल, P4, P5। तो आपके जिस लेवल पे आएगा उस लेवल पे आपको सेट करना है। जनरली जो बाय डिफॉल्ट आता है वो 4 आता है। इस लेवल के हिसाब से आपको इसको एडजस्ट करना होता है। जैसे अभी मैंने इसको 3 पे सेट कर दिया, ठीक है, और उसके बाद मैं पावर का बटन प्रेस कर दूंगा तो वो एडजस्ट हो जाएगा। अब मुझे चेक करना है कि वो P3 पे सेट हुआ या नहीं सेट हुआ। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, फिर से प्रोग्राम प्लस डिले बटन को प्रेस करूंगा और ये P3 आ गया, मतलब वो मेरा सेट हो गया, ठीक है। ये तो हार्डनेस सेटिंग हो गया। उसके बाद जो सेटिंग आपने यहाँ पर P3 सेट किया है वही सेटिंग आपको डिशवॉशर के अंदर करना होता है। ये सेटिंग है, इसको भी आपको उसी नंबर पे एडजस्ट करना होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं 1 2 3 4 लेवल होता है इसके अंदर। तो उस हिसाब से आप इसको उसी नंबर पे एडजस्ट करते हैं। जैसे ये ऊपर 1 नंबर है, फिर 2 नंबर, ये 3 नंबर है। इस तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, जिस नंबर पे आप एडजस्ट करेंगे एडजस्ट करने के बाद फिर आप इसके अंदर लोडिंग करेंगे, कंटेनर लोड करेंगे। जो भी बर्तन आप वॉश करना चाहते हैं उसके हिसाब से आपको प्रोग्राम एडजस्ट करना होता है। तो प्रोग्राम का बटन P1, P2, P3, P4, P5 और P6, 6 प्रोग्राम इसके अंदर दिए गए हैं। अब P1 में क्या है, P2 में क्या है, इसके लिए आपको ये पैनल ओपन करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रोग्राम का नाम है। P1 में इको है, P2 में ऑटो है, P3 में इंटेंसिव और P4 में क्विक एंड साइन, P5 में मिनी और P6 में प्री वॉश। उसके हिसाब से आप यहाँ पर एडजस्ट करेंगे, प्रोग्राम को सेट करेंगे। प्रोग्राम को सेट करने के बाद आप इसके अंदर डिटर्जेंट लोड करेंगे और रिनसाइड लोड करेंगे। उससे पहले आपको सॉल्ट भी करना होता है। सॉल्ट के लिए आप देखेंगे इस बॉक्स के अंदर आपको सॉल्ट डालना होगा। सॉल्ट डालने के बाद आपको पानी भी इसमें ऐड करना होगा, जिससे वो जो सॉल्ट की LED है वो ब्लिंक करना बंद कर देगी। ये आपने डाल दिया। उसके बाद इसके अंदर आप डिटर्जेंट डालेंगे। जब भी आप नई मशीन आएगी उसके साथ इस तरह की 2 डेमो टैबलेट किट आएगी। आपको इसको पैकेट को खोल के इसके अंदर रखना है। जैसे मैंने ये रख दिया, उसके बाद इसको आप इस तरीके से बंद कर देंगे। ये बंद हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अगर आप डेमो किट यूज़ कर रहे हैं तो उस समय आपको रिनसाइड डालने की ज़रूरत नहीं है। इसको पैक करने के बाद आप इसको बंद कर देंगे और मशीन को चालू कर देंगे। मशीन को स्टार्ट करने के लिए यहाँ से आप स्टार्ट कर देंगे और मशीन ये चालू हो जाएगी। ये आपको इंडिकेशन आ जाएगा मशीन स्टार्ट हो गई है। ओके, थैंक यू।